ডাক বিভাগত দ্ৰুত নিৰাপদ আৰু কাৰ্যক্ষম ডাক সেৱা প্ৰদানৰ উদ্দেশ্যেৰে আজি অসমৰ ভিতৰতে হাজোত প্ৰথমবাৰৰ বাবে ড্ৰোন মাধ্যমেৰে ডাক প্ৰেৰণৰ শুভাৰম্ভণি কৰা হয়। হাজো ডাকঘৰৰ পৰা 7 কিলোমিটাৰ দূৰত অৱস্থিত আৰু 8 কিলোমিটাৰ দূৰত অৱস্থিত দামপুৰ উপডাকঘৰলৈ ড্ৰোনেৰে প্ৰেৰণ কৰা হয় ডাক। এই কাৰ্যসূচী শুভাৰম্ভ কৰে অসম ডাকঘৰৰ মুখ্য ডাক বিষয়া প্ৰশান্ত কিশোৰে। অনাগত দিনত 82 কিলোমিটাৰ ব্যাসাৰ্ধত এই ড্ৰোন সেৱাৰে ডাক সেৱা আগবঢ়োৱাৰ লক্ষ্য লৈছে ডাক বিভাগে। পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত এই ড্ৰোন ডাক সেৱা নগৰবেৰা, ডিব্ৰুগড়ৰ লগতে অসমৰ উপডাকঘৰসমূহত আৰম্ভ হ'ব বুলি জনালে বিষয়াগৰাকীয়ে। डाक विभाग अपने आसाम में हिमाचल प्रदेश के बाद एक पायलट के रूप में यहाँ से शुरू कर रहा है और उसका सबसे खुशी और गर्व की बात है कि आज हम हाजो जो हमारा सब पोस्ट ऑफिस है यहाँ से 2 बीओ के लिए, एक बीओ का नाम है खेतरी हरदिया जो यहाँ से भी ड्रोन के लिए जा रहा है, जो यहाँ से 7 किलोमीटर है, लेकिन 7 मिनट में वो हमारा डाक हरदिया जो अपना बीओ हरदिया है वहाँ पहुँच जाएगा। दूसरा है धामपुर बीओ जो यहाँ से 8 किलोमीटर है, लेकिन वो 6 मिनट में हमारे डाक वहाँ तक पहुँच जाएंगे। किस किस जगह पर भेजा जाएगा? अभी तो ये पायलट के रूप में यहाँ से शुरू हुआ है। आने वाले टाइम में हम लोग ने 9 रूट को आइडेंटिफाई किया है और 9 रूट को आइडेंटिफाई करके हम लोग लगभग 82 किलोमीटर्स की जो दूरी है, जो टफ टेरेन है, उसको इसके साथ अटैच करेंगे, जोड़ेंगे, कनेक्ट करेंगे ताकि वहाँ के लोगों के लिए हम कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवा पाएँ डाक डिलीवरी के द्वारा। असम में पहली बार हो रही है? जी, असम में पहली बार।